हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 13C एंड Redmi 13C 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाइएगा। तो यहाँ से आप गाइस चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में पहले रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन पर रिंगटोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप रिंगटोन्स को सेट कर दीजिएगा एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। यहाँ से आप देखिए मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आपको नीचे में देखिए वाइब्रेट फॉर कॉल्स का ऑप्शन दिया जाता है गाइस, तो आप यह ऑप्शन को इनेबल कर दीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जब भी कोई भी आपको कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। तो आप इसे भी यूज़ करके ऑन करके अपने फ़ोन में देखिए साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे। एंड यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा इसके आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। एंड इसके बाद भी अगर आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम्स सॉल्व नहीं होती है तो आप क्या करिएगा, अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। तो वैसे होता है आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।